सो गाइज वेलकम टू माय चैनल। सो गाइज आज का वीडियो है, गाड़ी आपका स्टार्ट नहीं हो रहा तो आप क्या करें। देख सकते हैं क्रैंक नहीं हो रहा और ये बैटरी भी सही है, सब कुछ सही है। आप देख रहे हैं स्टार्टिंग के समय देखिए आपका डैशबोर्ड का लाइट अप डाउन हो रहा है फ्रेंड। तो सबसे पहले आप कॉमन क्या चेक करेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक में बने रहें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें। देख सकते हैं फ्रेंड ये कॉमन प्रॉब्लम है, ये बैटरी टर्मिनल लूज कनेक्शन है। इसके वजह से क्या हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो इसका जो टर्मिनल है ख़राब हो चुका, तो इसमें एक छोटा सा बुश दिए हैं कॉपर का, ताकि वो प्रॉपर टाइट हो जाए। तो हमने कॉपर का प्रॉपर टाइट कर करके फिर गाड़ी को हमने स्टार्ट करके ट्राई करूँगा फ्रेंड। तो देखिए स्टार्ट करते हैं, चाबी इग्निशन ऑन करते हैं, देखते हैं स्टार्ट करके। देखिए फ्रेंड ये स्टार्ट हो चुका है और ये जॉब डन हो चुका है। कैसा लगा वीडियो फ्रेंड, कमेंट